नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल के ऑनलाइन पॉइंट में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मधुबनी डिस्ट्रिक्ट में चल रहे टाइपिंग टेस्ट एग्जाम के बारे में। हाँ दोस्तों, जैसे कि आप जान रहे हैं आपके मधुबनी डिस्ट्रिक्ट में टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम लिया जा रहा है। तो किस प्रकार लिया जा रहा है सारी जानकारी देने वाले हैं आपको इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें दोस्तों, जो आपका हिंदी टाइपिंग टेस्ट एग्जाम चल रहा है 6 मिनट में हो रहा है। 6 मिनट में आपको हिंदी के वर्ड टाइप करने हैं, उसके बाद आपको अंग्रेजी के वर्ड टाइप करने हैं 2 मिनट में। दोस्तों दोनों एग्जाम साथ में लिया जा रहा है। और हम आपको बता दें, जो ऐसी इन्फॉर्मेशन मिली है दोस्तों, जो हिंदी का टाइपिंग टेस्ट हो रहा है दोस्तों 6 मिनट का हो रहा है। और कितना वर्ड टाइप करना है ये बातें नहीं बताई गई है दोस्तों। बस आपको 6 मिनट में मैक्सिमम से मैक्सिमम, अधिकतम से अधिकतम वर्ड टाइप करने हैं दोस्तों। उसके बाद अंग्रेजी का टाइपिंग टेस्ट लिया जा रहा है। 2 मिनट में अंग्रेजी की टाइपिंग टेस्ट आपको टाइपिंग करने हैं, और वो भी मैक्सिमम से मैक्सिमम करना है। कितना वर्ड टाइप करना है ये नहीं बताया गया है दोस्तों। और हम आपको बता दें, जो आपका ये हिंदी का टाइपिंग टेस्ट लिया जा रहा है दोस्तों, जिस सॉफ्टवेयर में आपका हिंदी का टाइपिंग टेस्ट चल रहा है दोस्तों, उसी सेम सॉफ्टवेयर में आपका अंग्रेजी का टाइपिंग टेस्ट लिया जा रहा है। और किस सॉफ्टवेयर में लिया जा रहा है दोस्तों, इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है। तो आपको हम आप बता दें दोस्तों, जैसे कि आपने हिंदी के 6 मिनट का आपको हिंदी टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम चला, आपने 6 मिनट हिंदी टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम दिया। उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, फिर लगभग 20 सेकंड या 25 सेकंड, या मान के चलिए दोस्तों 1-2 मिनट ऐसा इंफॉर्मेशन मिल रहा है। 1-2 मिनट बाद दोस्तों आपको क्या करेंगे कि उसी सेम सॉफ्टवेयर पे आपके अंग्रेजी टाइपिंग टेस्ट का शेड्यूल आ जाएगा, और आपका अंग्रेजी टाइपिंग टेस्ट को स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको अंग्रेजी टाइपिंग टेस्ट करना है। तो जो आपका 6 मिनट का हिंदी टाइपिंग टेस्ट हो रहा है, उसके बाद फिर आपका अंग्रेजी टाइपिंग टेस्ट का 2 मिनट में अंग्रेजी टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। ऐसा दोस्तों इन्फॉर्मेशन मिली है हमको। और हम बता दें दोस्तों, उसके बाद क्या होता है कि जब आप टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट कर देंगे, आप अंग्रेजी का टाइपिंग टेस्ट भी दे देंगे, तो उसके बाद क्या होगा दोस्तों कि वहाँ पर आपकी एक्यूरेसी क्या है, आपकी स्पीड कितनी गई, पूरा डिटेल आ जाता है टाइपिंग टेस्ट करने के बाद। जैसे कि होता है आपकी ग्रोथ स्पीड क्या है दोस्तों, वहाँ पर सब कुछ बता देगा। तो वो रिजल्ट नहीं होगा एक तरह से दोस्तों, वो आपका टाइपिंग टेस्ट के बारे में बता देगा। तो आप लोग अपना देख लीजिएगा, वहीं पे टाइपिंग टेस्ट एग्जाम समाप्त होने के बाद शो करने लगेगा। तो ये कुछ बातें थी दोस्तों जो हमने आपको बताई। और हम आपको बता दें दोस्तों, जितने लोग भी जितने भी हमारे फ्रेंड्स ये वीडियो आप देख रहे हैं, अगर किसी भी ने उसमें से किसी भी ने टाइपिंग टेस्ट एग्जाम देकर आया है मधुबनी डिस्ट्रिक्ट से, कोई भी फ्रेंड है जो वीडियो देख रहा है, अगर आप लोग टाइपिंग टेस्ट एग्जाम मधुबनी डिस्ट्रिक्ट से दे के आए हैं, तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि कैसे टाइपिंग टेस्ट एग्जाम चल रहा है। अगर आपको कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है टाइपिंग टेस्ट एग्जाम से, क्योंकि आप टाइपिंग टेस्ट एग्जाम देकर आ रहे हैं, इससे क्या होगा दोस्तों, एक दूसरे की हेल्प होगी। और जो अदर फ्रेंड्स होंगे वो आपके कमेंट्स को देखेंगे और आपसे बातचीत करेंगे दोस्तों, और आपसे टिप्स लेंगे किस तरह से एग्जाम चल रहा है। और कोई भी इन्फॉर्मेशन जो दोस्तों हमें आपसे नई इन्फॉर्मेशन मिलेगी, न्यू इन्फॉर्मेशन मिलेगी, उस इन्फॉर्मेशन पे हम वीडियो बनाएंगे और नेक्स्ट वीडियो में आपको वो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। वीडियो अगर अच्छा लगा हो दोस्तों तो एक लाइक कर दीजिएगा, और कोई भी कन्फ्यूजन हो दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिए, उसका सोल्यूशन मैं आपको दे दूंगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल एके ऑनलाइन पॉइंट को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपको अच्छे से अच्छे वीडियो लाते रहेंगे एजुकेटिव असिस्टेंट से, जॉब से जुड़े। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।